नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे ज्ञानश्री क्लासेस में। आज हम जीव विज्ञान से 30 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आपको हर एक परीक्षा में बार बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं। चलिए पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। कौन सा सूक्ष्म आहार पौधे के विकास और स्वास्थ्य के लिए आवश्यक नहीं है? क्या है आवश्यक नहीं है? तो वह है आयोडीन। कौन मानव शरीर का वो आंतरिक अंग है जो अपनी क्षय हुई कोशिकाओं को पुनः विकसित कर लेता है? तो यकृत। कौन कर लेता है? यकृत। पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो लीवर में। पित्त का निर्माण कहाँ होता है? लीवर में। डीएनए का जांच केंद्र कहाँ है? तो हैदराबाद में। डीएनए का जांच केंद्र हैदराबाद में है। किस रोग से में रोगाणु खुले घाव से होकर प्रवेश कर जाते हैं? तो टिटनेस रोग में रोगाणु खुले घाव से होकर प्रवेश कर जाते हैं। मछली के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो विक्र। शरीर में रक्त सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? तो शरीर को बीमारियों से बचाना। मछली के प्रकोष्ठ में कितने प्रकोष्ठ है? तो 2। गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का क्या कारण है? उसकी त्वचा में सेलेनोफोर नामक असंख्य रंग द्रव कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण गिरगिट की त्वचा में रंग बदलते हैं। दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो जीवाणु द्वारा। किसके द्वारा होता है? जीवाणु द्वारा। एक मलेरिया रोधी औषधि किस तरह उपयोगी है? तो फ्लोरोक्विन द्वारा। किस तरह? यहाँ पर किस तरह है? तो फ्लोरोक्विन द्वारा। पशु के पशु के खुरपका एवं मुंहपका बीमारी का क्या कारण है? तो विषाणु। पेनिसिलिन का उपयोग बनाने में किया जाता है? तो प्रतिजैविक बनाने में। पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का आविष्कार किया था। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो एड्रिनल ग्रंथि से जीवन रक्षक हार्मोन स्रावित होते हैं। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन है? तंत्रिका तंत्र। मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका कोशिका। सी एनिमोन्स किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? न्यूरेरिया। सी एनिमोन्स किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? न्यूरेरिया। पक्षियों द्वारा जाने वाली परागण की प्रक्रिया को डैश के नाम से जाना जाता है? ऑर्निथोफिली। किस नाम से जाना जाता है? ऑर्निथोफिली। हीमोफीलिया का लक्षण कौन सा है? तो रक्त का थाका न बना। अगर रक्त का थाका नहीं बनता है तो समझ जाइए कि हीमोफीलिया का लक्षण है। इकोलॉजी शब्द की रचना किसने की थी? अर्नस्ट हेकल ने। अर्नस्ट हेकल ने इकोलॉजी शब्द का रचना किया थी। केली की झाई के पौधे की एक बीमारी है, यह एक डैश के कारण से होती है? तो कवक के। केली की झाई पौधे की एक बीमारी कवक के कारण होती है। मधुमेह होने के कारण क्या है? इंसुलिन का कम उत्पादन। इंसुलिन का अगर कम उत्पादन होने लगे तो मधुमेह होने का खतरा बढ़ जाता है। एक पेड़ की छाल के अंदर जीवित कोशिकाओं की पतली परत को कहा जाता है? क्या कहा जाए? केबियम। एक पेड़ की छाल के अंदर जीवित कोशिका की पतली परत को केबियम कहा जाता है। आंखों में आंसू किस ग्रंथि में से किसके द्वारा निर्मित होती है? तो लेक्री ग्रंथि के द्वारा आंखों में आंसू उत्पन्न होती है। मानव त्वचा, बाल और आंखों को उनका रंग देने वाला रंजक को कहा जाता है? मेलेनिन। क्या कहा जाता है? मेलेनिन। विटामिन ए के नाम से किस नाम से भी जाना जाता है? रेटिनॉल। रेटिनॉल नाम से विटामिन ए को जाना जाता है। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग रतौंधी। अगर विटामिन ए की कमी हो जाएगा तो रतौंधी बीमारी बढ़ जाता है।
किस दवा का उच्च रक्तचाप के इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोलेजिन दवा के द्वारा उच्च रक्तचाप का इलाज किया जाता है। ऑक्सीजन की खोज किसने की थी? कॉर्ल ने। गान्ना एक प्रकार का है, क्या है? घास है। गान्ना एक प्रकार का घास है। आरएनए का प्राथमिक कार्य क्या होता है? प्रोटीन संश्लेषण। क्या होता है? प्रोटीन संश्लेषण। आरएनए का प्राथमिक कार्य प्रोटीन संश्लेषण होता है। पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं? सूर्य से। सूर्य से पौधे भोजन का निर्माण करते हैं। मानव मूत्र का पीला रंग किस वजह से होता है? यूरोक्रोम के कारण मानव मूत्र का रंग पीला हो जाता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करें। धन्यवाद।